आजकल जो वायरल चल रहा है, जैसा आपको पता है कि फीवर होता है, तो मैं स्टीम लेता था। स्टीम में लौंग स्टीम लेता था। मुझे किसी ने बताया था कि 5 से 6 लौंग डालें, पानी में उसको उबाल लें और उसकी रोजाना सुबह और रात 2 टाइम आप जो है आप स्टीम लें तो इंशाल्लाह उससे बेहतरी आएगी। मुझे थोड़ा सा वक्त लगा, लेकिन वाकई ये मैंने आजमाया है। अगर कोई भी अभी कोई फीवर में है या उसको कुछ चेस्ट का इन्फेक्शन है, उसको खांसी है, तो ये जो फार्मूला है या ये जो चीज़ है, ये मैंने खुद आजमाया हुआ है, तो ये आप आजमा सकते हैं और इससे बहुत ज़्यादा फायदा हासिल होता है।